हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका दोस्त राज और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल हेल्प एंड हिंदी। तो आज की वीडियो में हम ना किसी फ़ोन का रिव्यू करने वाले हैं, ना किसी ऐसे फ़ोन की जानकारी देने वाले हैं जो हाल ही में लॉन्च हुआ है। आज हम बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे आपसे। तो रुको मेरे दोस्त, ये वीडियो आप देख के ज़रूर जाना, क्योंकि आप 10 वीडियो देखोगे और ये एक वीडियो देखोगे, आपको बहुत ही हेल्पफुल होगी ये वीडियो। तो स्टेप बाय स्टेप हम बात करेंगे कि आपका फ़ोन में क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है और क्या आ गई है, और क्या क्या आपको प्रॉब्लम आने के बाद नहीं करना चाहिए और फिक्स कैसे होगा। तो सबसे पहले बात करें कि रेडमी के फ़ोन में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो आ रही है उनका कैमरा और स्पीकर का काम न करना। सबसे पहले कैमरा बंद हो रहा है, फिर धीरे धीरे स्पीकर से आवाज़ आना भी बंद हो जा रहा है। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है तो सबसे पहले आप एक काम करो, आप सेटिंग में जाओ। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आप चेक करो कि आपका डॉल्बी एटमॉस ऑन है या फिर ऑफ है। अगर ये ऑन है और बार बार ऑफ करने पे भी ऑफ नहीं हो रहा है तो आप समझ जाओ आपके फ़ोन में प्रॉब्लम है। अगर ऑफ हो जा रहा है तो आप सिंपल यार रीस्टार्ट करो, आपका बढ़िया है, आपका काम करने लगेगा फ़ोन, ठीक है। लेकिन जिनका नहीं हो रहा है, सबसे पहले आप जान लो कि ये फ़ोन कोई भी वीडियो देख के, कोई भी सेटिंग छेड़ के या फिर रीस्टार्ट करके फॉर्मेट करके ठीक नहीं होने वाला है। तो आप इन चक्करों में तो बिल्कुल भी मत पड़ो। मैं पर्सनल अपना एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको शेयर कर रहा हूँ। मैं ये प्रॉब्लम फेस कर चुका हूँ और मैं अभी जिस फ़ोन से रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो Redmi Note 10 Pro है, जिसमें ये प्रॉब्लम 2 बार आ चुकी है और मैं 2 बार फिक्स करवा चुका हूँ। तो आपको क्या नहीं करना है, आपको किसी भी ऐसे बंदे के पास नहीं जाना है जो ये बोले कि यार आपका कैमरा ख़राब हो गया है, आप कैमरा चेंज कर लो, स्पीकर ख़राब हो गया स्पीकर। भाई दूर रहो इनसे, ये लूट रहे हैं आपको, बिल्कुल लूट रहे हैं। कुछ भी ख़राब नहीं हुआ है, ना आपका कैमरा ख़राब हुआ है ना स्पीकर ख़राब हुआ है। आपको क्या करना है अब चलो बताता हूँ मैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को लेके किसी ऐसे शॉप के पास जाना है जो मोबाइल रिपेयर करता हो और अच्छा खासा जानकारी रखते हो फ़ोन के बारे में। किसी ऐसे के पास मत चले जाना जो फ़ोन के बारे में बहुत कम जानकारी रखते हो, क्योंकि आपकी फ़ोन की पूरी बैंड बजा देगा वो। और कैमरा नहीं चेंज करवाना है, स्पीकर भी नहीं चेंज करवाना है। आपको सिंपल जाके बोलना है कैमरा और स्पीकर काम नहीं कर रहा है। वो आपको सीधा सीधा बोलेंगे कि आपका CPU ख़राब हो गया है, उसे हमें रिजॉल्व करना होगा। अगर ये वर्ड बोलते हैं तो आप उनको फ़ोन दे दो और उनसे टाइमिंग पूछ लो। वो करीबन 1 दिन लेंगे या कहीं कहीं 4 घंटे भी लगते हैं। वो आपका CPU रिजॉल्व कर देंगे और सारा प्रॉब्लम ये CPU रिजॉल्व में ही है। आपका ठीक हो जाएगा चंद मिनटों में फ़ोन, और पहले की तरह वर्क भी करने लगेगा। तो आप इन चक्करों में मत पड़ना कि आप कैमरा चेंज करवा लो या स्पीकर चेंज करवा लो। और इसकी जो कॉस्ट होती है मेरे दोस्त, मैं आपको बता दूं, ज़्यादा नहीं, 1000 से 1500 रुपये होती है। इतने में आपका फ़ोन एकदम बिल्कुल पहले की तरह वर्क करने लगे। तो वीडियो बहुत छोटी थी लेकिन यूज़फुल थी आपके लिए, आपको इससे बहुत मदद मिल गई होगी। तो अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगा, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं हम आपको अगली वीडियो में ऐसी और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।